हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आप बकरियां चरा रहे हैं। इसी दौरान अल्लाह के फरिश्तों ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, या अल्लाह तेरे इब्राहीम को आजमाना चाहते हैं। अल्लाह ने फरमाया, ए मेरे फरिश्तों चले जाओ, मेरे इब्राहीम को आजमा लो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास बेशुमार बकरियों का रेवड़ मौजूद था। आप बकरियां चरा रहे हैं। इसी दौरान अल्लाह के फरिश्ते इंसानी शक्ल में चले गए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब बकरियां चराते हुए देखा, उन्होंने करीब आकर अल्लाह का जिक्र करना शुरू कर दिया। अल्लाह अल्लाह करने लग गए। जब अल्लाह का जिक्र शुरू किया, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वजद में आ गए। आप पर वजदानी कैफियत तारी हो गई। थोड़ी देर के बाद फरिश्तों ने जिक्र रोक लिया। आपने फरमाया, अल्लाह के बंदो रोक क्यों लिया, जिक्र रोका क्यों है? वो कहने लगे, हमारा जो जिक्र था वो पूरा हो गया। अगर अब जिक्र सुनना चाहते हो कोई कीमत भी दे दो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर कीमत चाहते हो मेरी आधी बकरियां तुम ले लो, मुझे अल्लाह का जिक्र सुनाओ। उन्होंने आधी बकरियां ले ली। उसके बाद फिर अल्लाह अल्लाह करने लग गए। हजरत इब्राहीम पर फिर कैफियत तारी होने लगी। थोड़ी देर गुजरी, फरिश्तों ने फिर जिक्र रोक लिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बंदो अब जिक्र क्यों रोक लिया? फरिश्ते कहने लगे, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमारी कीमत पूरी हो गई है। जो आपने कीमत दी थी वो कीमत पूरी हो गई है। अब नई कीमत दोगे तो और जिक्र सुनाएंगे। हजरत इब्राहीम ने फरमाया, ये सारी बकरियां ले लो, मुझे अल्लाह का जिक्र सुनाओ। उन्होंने सारी बकरियां ले ली। फिर अल्लाह का जिक्र करने लग गए। थोड़ी देर के बाद फिर जिक्र रोक लिया। हजरत इब्राहीम ने फरमाया, अब क्या हुआ है? वो कहने लगे, कीमत पूरी हो गई, और कीमत अदा करो। हजरत इब्राहीम ने फरमाया, अब तो मुझे देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं चाहता ये हूँ मुझे अल्लाह का जिक्र सुनाओ। इसके बदले में ये होगा, जो बकरियां मैंने तुम्हें दे दी हैं, मुझे अल्लाह का जिक्र सुनाओ। इसके बदले में मैं सारी जिंदगी तुम्हारी बकरियां चराया करूंगा। कहा, मुझे अल्लाह का जिक्र सुनाओ, इसके बदले बकरियां दे दिया, बकरियां चराऊंगा, लेकिन मुझे अल्लाह का जिक्र। फरिश्ते कहने लगे, इब्राहीम हम अल्लाह के फरिश्ते थे, आजमाइश के लिए आए थे। अल्लाह ने फरमाया है कि मेरा इब्राहीम आजमाइश में कामयाब हो गया है। तो ये अल्लाह के नबी थे। इससे हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह आजमाता है, जान के मामले, माल के मामले में, औलाद के मामले